पेरेंट्स, मैं पिंकी स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल पेरेंट्स हेल्प में। माय डियर पेरेंट्स, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, जय श्री कृष्ण, राधे राधे। डियर पेरेंट्स, जैसे कि आप सभी जानते हैं संडे वाले दिन आपके कुछ जो आप मुझे कमेंट्स करते हैं उनकी रिप्लाई मैं अपनी वीडियो के माध्यम से दूंगी। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। हो सकता है कुछ इंपॉर्टेंट आपको इस वीडियो में मिल जाए, क्योंकि आपने मुझसे नहीं भी पूछा, लेकिन हो सकता है कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल जाए। तो कुछ ही कमेंट्स मैंने लिए हैं, बहुत ज़्यादा नहीं लिए, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाती है, इसलिए कुछ कमेंट्स ही मैंने इसमें लिए हैं और आई होप वो सभी पेरेंट्स के लिए यूज़फुल रहें। तो चलिए, पहला जो कमेंट है मैं पढ़ने वाली हूँ मून दास जी का, जो कि मुझसे पूछ रही हैं, अगर बेबी को कोई बोले कि अरे ये तो बहुत मोटा हो गया है और बहुत गोरा हो गया है और बड़ा भी हो गया है, तो क्या करें, प्लीज़ मैम बताइए। डियर, देखिए ऐसा होता है एक्चुअली में कि जब हमारा बच्चा थोड़ा ग्रोन अप करता है, मीन्स उसकी हाइट बढ़ती है या थोड़ा सा हेल्दी हो जाता है या फिर वो थोड़ा कलर उसका साफ हो जाता है, तो मोस्टली ऐसा होता है कि हमारे घर के ही लोग टोक देते हैं, बाहर के लोग भी टोक देते हैं बच्चे को कि अरे ये तो बहुत सुंदर हो गया, अरे ये तो बहुत खाने लग गया है। तो इस तरीके की चीज़ें हमें बहुत ज़्यादा सुनने को मिलती हैं अपने बच्चे के रिगार्डिंग में। ठीक है, तो आपको क्या करना है, देखिए वैसे तो अगर आप इन सब चीज़ों को इग्नोर कर दीजिए, आप सिर्फ भगवान पे भरोसा रखिए और अपने बच्चे को अच्छे से केयर करिए। अगर आप अपने मन में वहम रखेंगे, डाउट रखेंगे, तो आपको ऐसा लगेगा, बट इन सब चीज़ों को पहली बात तो इग्नोर कर दीजिए। लेकिन क्योंकि हमारा माँ का दिल है और हम चाहते हैं अपने बच्चों के लिए बेस्ट से बेस्ट करना, तो देखिए अगर आपको ऐसा लग रहा है कि किसी ने आपके बच्चे को टोका है और आपका बच्चा थोड़ा सुस्त पड़ गया, मीन्स उसका कलर डल हो गया है, दूध पीना छोड़ दिया, भूख उसकी मिट गई है या फिर उसकी ग्रोथ इम्प्रूवमेंट नहीं कर रही है, तो ऐसी सिचुएशन में आप क्या कर सकती हैं कि आप अपने बच्चे की नज़र निकाल सकती हैं, जो कि मैंने इस वीडियो में आपको बता रखा है, जिस पर कि आपने मुझे कमेंट किया हुआ है। ओके, तो उस तरह से आप अपने बच्चे की नज़र निकाल सकती हैं। साथ ही आप अपने बच्चे के हिडन टीका लगा दिया करिए, जैसे ब्लैक टीका जो हम काजल का यूज़ करते हैं, तो आप कहीं पर भी हिडन लगा दें बच्चे के डेली। दूसरा, अपने बच्चे के पैर में आप काला धागा बांध सकती हैं, बच्चे को कभी भी नज़र नहीं लगेगी। इसके लिए आप वीडियो देख सकती हैं, डिटेल में मैंने वीडियो बनाई हुई है किस तरह से ये यूज़फुल रहता है, तो प्लीज़ आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो को आप देख लीजिए। काला धागा कब बांधना चाहिए, कैसे बांधना चाहिए, क्या बेनिफिट्स हैं, तो प्लीज़ उस वीडियो को आप ज़रूर देखें। ठीक है, घबराइए मत, पॉजिटिव रहिए और अपनी तरफ से ये उपाय आप कर सकती हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है रोहित कुमार, मैम मेरा बच्चा 1.5 महीने का है, उसका पैर कांपता है, सर्दी रहता है, क्या करूं, इसका इलाज क्या है। तो आपके बच्चे का अभी जो टाइम हुआ है 1.5 महीना ही हुआ है, तो घबराइएगा नहीं, क्योंकि अभी आपका बच्चा बहुत ज़्यादा छोटा है, तो इस तरह की प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि अभी बच्चे में जान नहीं पड़ी। ठीक है, अब बच्चों की आप अच्छे से मसाज करोगे, धूप में दोगे, अच्छे से फीड कराओगे, तो ये चीज़ें धीरे धीरे इम्प्रूव हो जाएंगी, बट ऐसी कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं है, कोई इशू नहीं है कि आप उसको लेकर डरें। बच्चे ऐसा करते हैं, रोते हैं, काँपते हैं, तब इस तरीके की दिक्कत बच्चे को हो सकती है। ठीक है, लेकिन कोई ऐसी मेजर इशू इसमें नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, माही यादव आप पूछ रही हैं, 4 ईयर की है बेबी, पेट में हमेशा दर्द रहता है, सिर में डैंड्रफ है और टॉयलेट में बहुत बदबू आती है। डियर, देखिए 4 साल का है, पेट में दर्द रहता है, मीन्स उसको डाइजेस्टिव से रिलेटेड कोई ना कोई प्रॉब्लम है। तो आप प्लीज़ एक बार इसके लिए डॉक्टर से ज़रूर चेकअप कराएं, कहीं वॉर्म तो नहीं है पेट में बच्चे के। जैसे बच्चे के पेट में कीड़े होते हैं तो वो बच्चे को ग्रो नहीं करने देते, अंदर ही अंदर बच्चे को खाते रहते हैं। अब बच्चा जो भी खाता पीता है वो उसके शरीर को नहीं लग पाता, बच्चे के पेट में दर्द बना रहता है, बच्चा सूखता जाता है, उसकी हेल्थ बिल्डअप नहीं हो पाती है। तो एक बार बच्चे का पेट से रिलेटेड आप डॉक्टर से ज़रूर मिलें। कुछ अच्छी टॉनिक होती हैं जो कि पेट में अगर कीड़े हैं, वॉर्म्स हैं, उनको ख़त्म करने में और बच्चे की हेल्थ को इम्प्रूव करने के लिए, तो आप किसी अच्छे चाइल्ड स्पेशलिस्ट जो कि आपकी नियरेस्ट हैं उनसे आप ज़रूर मिल लीजिए। ठीक है, सर में डैंड्रफ के लिए देखिए, क्योंकि अब गर्मियाँ आने वाली हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, अपने बच्चे को जो भी शैम्पू यूज़ कर रही हैं उसमें आप थोड़ा सा नींबू निचोड़ लें। नींबू नहीं निचोड़ सकती तो आप थोड़ा सा उसमें 1 या 2 चम्मच आप दही डाल लीजिए और फिर उससे बच्चे का सर को आप वॉश कर दीजिए, जिससे कि आपके बच्चे का डैंड्रफ बिल्कुल निकल जाएगा। ठीक है, तो आप ये ट्राई कर सकती हैं। इससे रिलेटेड आपको बच्चे के सर में डैंड्रफ है, रूसी है, पपड़ी है या हार्ड पपड़ी है, आप डिटेल में वीडियो देख सकती हैं, आई बटन पर क्लिक कर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है। ओके,
और पूछा है टॉयलेट से बहुत बदबू आती है। बदबू आने का एक कारण हो सकता है कि बच्चा पानी कम पी रहा है, पानी कम पीने की वजह से बच्चे यूरिन पास नहीं करते हैं, बदबू टॉयलेट में से आती है। तो प्लीज़ बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिलाइए। जितना आप पानी पिलाएंगे बच्चा प्रॉपर तरीके से यूरिन पास करेगा और उतनी बदबू भी नहीं आएगी और कोई दिक्कत भी नहीं रहेगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है निक्की राठी दी मेरे बेबी को 3 मंथ की है, वो ज़्यादा लार गिरता है। मीन्स आपका बच्चा 3 मंथ का लार गिराता है। देखिए हर बच्चा ड्रूलिंग करता है, ऐसा नहीं है कि पर्टिकुलर आपका ही बेबी ड्रूलिंग कर रहा है। हर बेबी ड्रूलिंग करता है, कोई कम करता है, कोई ज़्यादा करता है, कोई बिल्कुल कम करता है, लेकिन करते सभी बच्चे हैं, ठीक है। स्पेशली जब बच्चे के टीथ निकल रही होती हैं, टीथिंग टाइम में बच्चे बहुत ज़्यादा ड्रूलिंग करते हैं। तो ये कॉमन है, नॉर्मल है, इसमें आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। कभी कम हो जाएगी, कभी ज़्यादा रह जाएगी, थोड़ी बहुत ये प्रॉब्लम बनी रहती है और इसको प्रॉब्लम नहीं बोलेंगे, ये नॉर्मल सिचुएशन है बच्चों के साथ और 2 साल तक आते आते ये बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, फिर इतनी दिक्कत नहीं रहती, ठीक है। तो घबराना नहीं है, एक नॉर्मल प्रोसेस है, बच्चे की हेल्थ से ही रिलेटेड होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अर्पिता पटेल, इन्होंने पूछा हेलो मैम, मेरा बेबी 6 मंथ का हो गया है, बेबी की पॉटी में फटा हुआ दूध के धब्बे आते हैं, तो क्या करना चाहिए, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, प्लीज़ रिप्लाई। डियर अगर बच्चा मीन्स आपका बच्चा का लिखा हुआ पॉटी में फटा हुआ दूध जैसा आता है, बच्चे की पॉटी चेंज होती रहती है, कभी कभी देखो गोलियां जैसी आएगी, कभी हरी आएगी, कभी पतले दस्त आएंगे, तो ये सब चीज़ बच्चों के होती रहती है। 1-2 साल तक बच्चे की बंधी हुई पॉटी एकदम नहीं आती है, क्योंकि जब तक बच्चा ठीक से खाना स्टार्ट नहीं कर देगा, प्रॉपर तरीके से खाना नहीं खाएगा, बच्चे की जो पॉटी का टेक्सचर चेंज होता रहेगा, कभी कलरफुल आपको दिखाई देगी, कभी टेक्सचर उसके अलग अलग आएंगे। तो आपको घबराना नहीं है, मेन चीज़ ये है कि प्रॉपर तरीके से बच्चा पॉटी कर रहा है, दिन में 1 या 2 बार या 3 बार कर रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, 1-2 दिन बाद कर रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पॉटी करना चाहिए बच्चे का, ये ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। आ रहा है कोई बात नहीं है, हो सकता है ठीक से वो डाइजेस्ट नहीं हो पा रहा है, लेकिन कोई ऐसा मेजर इश्यू नहीं है, ऐसा होता रहता है बच्चों के साथ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सृष्टि श्री, इन्होंने पूछा है मेरे 2 साल के बच्चे की नींद से आवाज़ आती है कट कट। 2 साल का बच्चा है, हो सकता है बच्चे में कैल्शियम की कमी हो, विटामिन की कमी हो, तो आप कुछ मत करिए, सिंपली आप डॉक्टर को के पास जाइए, कुछ कैल्शियम सप्लीमेंट बच्चे को दीजिए, विटामिन के जो भी सिरप्स होते हैं, बच्चे के एज के अकॉर्डिंग डॉक्टर आपको बताएंगे कि क्या क्या देना है, क्या क्या खिलाना है। स्पेशली उन चीज़ों को आप खिलाओगे तो वो चीज़ ठीक हो जाएगी। ऐसा होता है कि छोटे बच्चों के जब हम मसाज करते हैं तो कट कट की आवाज़ आती है, पैरों में से, उनके बोन्स में से कट कट की आवाज़ आती है। तो जैसे ही बच्चा ग्रो करेगा ये सब चीज़ ख़त्म हो जाएंगी। आपको बस प्रॉपर तरीके से बच्चे को डाइट देनी है, दूध पिलाना है, कैल्शियम देना है, और आप इसके बारे में डॉक्टर से भी एडवाइस ले सकती हैं। बट आपको इसमें घबराना नहीं है, छोटे बच्चों के साथ ऐसा होता रहता है, थोड़ी बहुत कट कट की आवाज़ आती रहती है। अच्छे से मसाज करें, थोड़ी बहुत धूप भी दिखाएं बच्चे को मॉर्निंग के टाइम की, ठीक है, और आप कैल्शियम सप्लीमेंट प्रॉपर तरीके से अपने बच्चे को देते रहें, फिर ये प्रॉब्लम नहीं रहेगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बम बम सिंह, हेलो डियर, आपने पूछा है मेरी बेटी 5 मंथ की है, उसको हाथ पैर में बहुत पसीना होता है, क्या करें। डियर इट्स वेरी नॉर्मल एंड कॉमन, ये बहुत ही नॉर्मल है और कॉमन है, हर बच्चे को ये रहती है। छोटे बच्चों का जो बॉडी का टेम्परेचर है बड़ों के अकॉर्डिंग थोड़ा ज़्यादा होता है, इस तरीके से ये होता है। कुछ बच्चों की हथेली चिपचिपी रहती है, हर वक्त पसीना आता है। कुछ बच्चे आपने ऐसे देखे होंगे वो ऑल टाइम स्वेट करते रहते हैं, चाहे वो सर्दियाँ हों चाहे वो गर्मी हो, उनकी होल बॉडी स्वेट करती है, हथेली चिपचिपी रहती है, पैर के तलवों में भी पसीना आता है, सर में पसीना आता रहता है। तो हर बच्चे का थोड़ा सा टेम्परेचर में डिफरेंस होता है, ठीक है। तो ये नॉर्मल है, ऐसा आपको टेंशन नहीं लेनी है कि ये ऐसा क्यों हो रहा है मेरे बच्चे के संग। छोटे बच्चों के संग ऐसा अक्सर होता है, बट धीरे धीरे ये प्रॉब्लम अपने आप सॉर्ट आउट हो जाएगी। आपको कोई भी इसमें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है कि मैं डॉक्टर के पास जाऊँ। अगर आपका बच्चा थोड़ा सा आपको अनकम्फर्टेबल लग रहा है, सुस्त लग रहा है, या उसकी एक्टिविटीज़ थोड़ी डाउन हो गई हैं, कि मीन्स बच्चा आपको लग रहा है कुछ इनएक्टिव है, तब जाके आप अपने डॉक्टर को दिखा सकते हैं। लेकिन आपका बच्चा अच्छे से खा रहा है, पी रहा है, मस्त है, अच्छी एक्टिविटीज़ हैं, सिर्फ स्वेटिंग ही तो है, कोई ऐसा इशू नहीं है, ठीक है। बच्चों में ये होता है, ठीक। तो ये थे आज के सारे कमेंट जो कि मैंने आपके सामने इनके जवाब दे दिए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो डियर पेरेंट्स प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा, और हाँ कमेंट करते रहिए, अपना प्यार इसी तरह बनाए रखिए। नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए, टेक केयर, बाय बाय।